ये 2 टन है, ऐसी 5 ट्रक है, मतलब 10 टन माल लेके आया हूँ। क्या बात बोला रे। मंगल सिन्नू से मैं बात करके भाव फिक्स करता है, तू निकल। ए भाई, मंगल सिन्नू को माल नहीं बेचने का है रे, अपने को तुम्हारे साथ डायरेक्ट धंधा करने का है। तो बताए बिना तू ये धंधा कैसे करेगा रे? सिन्नू गया भाड़ में, तू माल खरीदेगा क्या? जो भी मंगल सिन्नू को धोखा देगा वो ऊपर जाएगा। लेकिन मैं कल मंगल सिन्नू के घर से तेरे को उसी के फोन से फोन किया था, कोंडा रेड्डी का